हम आ चुके हैं। पहले तो गाइस फ्री फायर तो ना खराब हो गई थी, मतलब डिलीट हो गई थी फ़ोन से। PB010 सैग एक अभी रखी है, प्लीज़ जाकर फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम की आईडी में फॉलो कर लो और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो और शेयर कर दो। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो प्लीज़। लाइक्स कर दो 1 मिलियन। सॉरी फॉर डैट। हेलो चलो ये कॉर्बेट। यस ब्रो, यस यस यस, ओके ओके। हेलो भाई, यार लग क्यों नहीं रहा? अरे रुक जाओ। CS रैंकड पे स्टार्ट कर, नहीं लग रहा, नहीं लग रहा। रुक दो भाई, पहले देखना है तो क्या हुआ है। चलो छोड़ो भाई, चलो नहीं लगता भाई, ये हमारा भी नहीं लग रहा। ओ भाई शिट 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 शिट। चलो कोई और इसको रिक्वेस्ट भेजते हैं। कॉर्बेट उठा ले यार, जल्दी उठा ले भाई, जल्दी उठा ले। नहीं लगता तो ना लगे भाई, यार उठा तो ले, उठा ले भाई। क्या करेगा रे मुन्ना। चलो गाइस, ये तो नहीं, हमारा भी नहीं लग रहा, नेटवर्क कनेक्शन आ रहा है। चलो कल को लगाएंगे फिर से, कोई बात नहीं सॉरी क्लास कोड लगा कर देखते हैं। क्लास कोड नहीं लगाना भाई, क्लास कोड नहीं लगाना, रूप से बंदे आ जाते हैं। फिर से क्लास कोड लग गया, लर्न वर्ड्स लगाते हैं। चलो स्टार्ट किया, चलो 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 भाई, ये लग गया, ये देखो ये हमारा बंदा। चलो गाइस, पहला राउंड तो हम हारते हैं। ओके, पहला राउंड हम हारेंगे। चलो नूब बन कर रहेंगे, नूब ब्रो, नूब। चलो नूब बन कर रहेंगे गाइस। चलो गाइस, ये राउंड निकल गया। चलो ये नहीं भाई, इसके बाद छाती है, ये नूब नहीं हो सकता। इसके पास करैक्टर भी अलग है, मोड़ दिखाएगा। कोई बात रुक क्या रहा, ये राउंड हार जाऊं। चलो मैं तो हार गया, मेरे साथ वाले का कुछ नहीं पता। चलो बम फेंकेगा रे, बम फेंकेगा। हारेंगे ऐसे, ये राउंड पक्का हारेंगे, हम हार जाते हैं, कोई बात नहीं। हरा दे भाई, हरा दे जल्दी, हम तो मर गए, हम लैमिनेट हो गए। ओ भाई हेड लगा दिया, विक्ट्री। चलो हम, इसने हेड लगाया, हम भी हेड लगाएंगे, ठीक है दोस्तों। चलो डेजर्ट टिकल लेते हैं यार, डेजर्ट टिकल। चलो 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 चलो, दौड़ के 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 चलो, ओ दौड़ के चलो। 2 मिनट रुक जा, तेरे हेड लगाता हूँ। कहाँ है रे? ये ले, ये भी ले। कहा था ना गाइस, हेड लगाऊंगा तो हेड लगाऊंगा, दोनों को हेड लगाया है। इस बार एक बंदे को हेड लगाएंगे, एक बंदे को हेड लगाते हैं। चलो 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 भाई, बम पहले फेंक देते हैं। ये लग गया, चक्को भाई। एक बंदे को हेड, मेडिकेट लगाओ जल्दी, मेडिकेट लगाओ, जल्दी मारा। कोई बात नहीं, मारते
हमारा बंदा भी है। गाइस नाम बहुत तकड़ा है, राइडर राइडर। ये ओ यही कड़ा करैक्टर, ये कौन सा करैक्टर है गाइस? ये 15,000 का आता है, हम भी लेंगे गाइस। पैसे कलेक्ट करते हैं, कलेक्ट। ओके ये मारा दिया हम, हमारा बंदा पक्का मरेगा गाइस। ये ले मर गया, पता ही था, पता ही था। ये बहुत मारा हुआ। चलो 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 चलते चलो चलते चलो चलते। ये कौन सी जगह प्रोग्राम? ओ बूम बड़ी, ओ भाई अब मजा आएगा। ये फेंका, ओ 37 की। चो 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 चो, इसके भी फेंको, इसके भी फेंको। 36 तो ग्लू वाल लगा ली। ये मार गए। हा हा हा। चलो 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 बढ़ते चलो। हमारा बंदा कैसे कैसे हो गया, हमारे बंदे का डुप्लीकेट हेडर। ओ हेडर, ओ भाई हेडर लगाया, मतलब 1-2 गोली चिंगारे लगी है उसके हेड। 8 की डैमेज आई है 2 बार। 16 की हेड की डैमेज आई है। ये यार गाइस मुझे कम यूज करनी आती है, तो पड़ जाएगा भाई। यार ये पता क्या करते हैं, 70 की डैमेज देती आई मार देंगे यार। गल है कोई, ऐसे नहीं मारना। ना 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 ना, ये हमारा बंदा है, हम नहीं बचेगा। 4 राउंड हमारे, 2 राउंड उनके। चलो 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 बढ़ते चलो बढ़ते चलो। सो गाइस वीडियो 7 मिनट की है, तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर कर ही देना भाई। आज मेरे 37 सब्सक्राइबर हैं, तो लिस्ट कराओ भाई। ये क्या हो गया, वो मार डाला। चलो बाय।